हेलो। क्या तुम्हें कभी किसी ने कहा है कि तुम इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो? कौन बोल रहा है? पहले मेरे सवाल का जवाब दो। क्या तुम्हें कभी किसी ने कहा है कि तुम इस दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की हो? नहीं। क्या तुम्हें कभी किसी ने कहा है कि तुम्हारी आंखें इस दुनिया की सबसे सुंदर आंखें हैं? नहीं, कौन बोल रहा है? क्या तुम्हें कभी किसी ने कहा है कि तुम्हारी आवाज़ इस दुनिया की सबसे अच्छी आवाज़ है? नहीं। देखा, फालतू में लड़के बदनाम है। मतलब किसी ने झूठ नहीं कहा ना तुमसे? कौन बोल रहा है? कौन बोल रहा है? ये बदतमीज। बोल कौन रहा है?